आओ बाबू आओ नजदीक आ जाओ एक रस्सी पुष्पा वही वापस से ये आप उस्ताद हल्के में ले लो उस्ताद अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और क्या बोलती है पब्लिक? माशाल्लाह आजवा गुड फार्म की रीओपनिंग है, मतलब रीओपनिंग है ना, रीओपनिंग है। जज़ाकल्लाह खैर अजवा गोट फार्म के जो ओनर है हमारे भाई शाकिर भाई, किधर गए? ये शाकिर भाई है। ये अल्लाह ताला आपके रोजी रोटी में बरकत दे। और हम दोनों भाइयों को इतनी इज्जत देने के लिए हारून मामा हमारे बॉस, हमारे भाई है साथ में, और किधर गए? मिजान भाई, नदीम भाई, पुष्पा भाई हमारे। जज़ाकल्लाह खैर जितने भी लोग यहाँ पर जमा है, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, हम लोगों को इतनी इज्जत नवाजने के लिए। आपके रोजी रोटी में रिज़्क़ में बरकत दे और ये फार्म अच्छे से अच्छे चले। अपना कॉन्सेप्ट क्या है एक्चुअली यहाँ पर? अपना कॉन्सेप्ट ये ब्रीडिंग लाइन है, कुछ अपने खुद के भी बकरे हैं उसके हिसाब से पलाई पे बकरे नहीं लगी, पलाई पे नेक्स्ट सेटअप स्टार्ट कर रहे हैं नेक्स्ट अभी फिलहाल ब्रीडिंग की ब्रीडिंग है और सब कुछ अपने बच्चे भी हैं इंशाल्लाह। तो चलो फार्म भी बता देते साथ में साथ ना। रेहमान भैया 2 लफ्ज़ आप बोले। मैं मतलब छोटा को बड़ी बात, अल्हम्दुलिल्लाह रात के अप्रोक्सीमेटली 9 बज गए और माशाल्लाह मतलब इतनी इज्जत और रीओपनिंग, ये जो कॉन्सेप्ट है इनकी ऑलरेडी ओपनिंग हो चुकी थी, बस हमारी मोहब्बत में उन्होंने रीओपनिंग का पूरा अरेंजमेंट किया। फार्म पहले खुल चुका था और हमारे लिए रीओपन किया, वो इज्जत थी, वही बहुत बड़ी बात है। और मैं ये बोलूँगा सारे बकरेबाजों को कि देखो ये इज्जत अल्लाह देता है गैप से, ये पैसे से नहीं खरीदी जाती है ना। तो ये माशाल्लाह ये इज्जत हमारे को, हमारे ये भाई तो मतलब बहुत मतलब होता ना, जितना शुक्रिया अदा करो उतना कम है। अतुल्ला भाई और हमारे मामा तो हमारी जान है भाई। तो ये इज्जत जो हमने कमाई है ये अल्लाह ने इनके गैप से हमको दी है। हमारा नदीम भाई है माशाल्लाह, और हमारे भाई पीछे खड़े हैं, ये तो हमारे निजाम भाई माशाल्लाह, वो हमारे मोहम्मद भाई का जगह ले लिए, सारे वीडियोस उन्होंने बनाए। सो मैं ये लोगों को बोलना चाहूँगा कि भाई बकरा फार्म खोलने से पहले आप एक चीज को ध्यान रखो कि एक बकरा खोलना होता है, एक बकरे से मोहब्बत होती है। अगर मोहब्बत है तो फार्म खोलो, वरना सिर्फ धंधे के लिए बकरा खोल के मतलब नहीं, बिकॉज ये नबी की सुन्नत है और हम उसको फॉलो कर रहे हैं। तो शौक से घुसो इसके अंदर, कमाने के लिए मत घुसो। कमाने घुसोगे तो शौक नहीं हो पाएगा, और शौक करने जाओगे तो कमा नहीं पाओगे। तो ये हाँ, तो इसके लिए थोड़ा सा बैलेंस करके चलो, आगे देखते हैं इंशाल्लाह। ये हमारे भाई आए हुए हैं, सना रिजवान भाई, सना गुड फार्म, अल सना गुड फार्म के ओनर है। तो ये भी आके हम लोगों को इतनी मतलब रात के 9:15 बजे, लेकिन वक्त नहीं मिला हम लोगों को। इन्होंने फोन भी किए, इंशाल्लाह देखेंगे फिर कभी आएंगे। रीओपनिंग इसलिए भाई के पिछले साल पेंडिंग था आपका ये आने का, लास्ट ईयर से रहमान भाई भी आए और ये लोगों की मेरे से बात हो रही थी, फार्म के सेटअप के चक्कर में मैं नहीं आ पा रहा था। तो इन्होंने अभी देखा कि मैं आया हूँ तो फिर रीओपनिंग का कॉन्सेप्ट किए सडनली, मतलब 2 दिन से बोल रहे भाई और एक फार्म की ओपनिंग करने का। तो हम लोगों में थोड़ा डिस्कशन हो रहा था क्या रीओपनिंग। तो हमारे बॉस भी है, उन्होंने भी बहुत अच्छी आइडिया दी साथ में, और बहुत बहुत शुक्रिया बॉस का और उनके पूरे टीम का, हमेशा हमारे साथ साये की तरह रहे। जी ये हमारा टूर तो अभी कल खत्म हो जाएगा यहाँ से, लेकिन नेक्स्ट टाइम पे हम लोग आएंगे। ये और धमाल से होती थी, बट अनफॉर्चुनेटली सब फैमिली मेंबर्स में नॉट फीलिंग वेल, सो इसके वजह से ये थोड़ा साइलेंटली हुआ। अदरवाइज मेरे को लगता है कि यहाँ पर तो भी बहुत बड़े बम फटते थे और वो धमाल होती थी। सो वो थोड़ा साइलेंटली किया गया, एंड दैट इज वेरी गुड कि थोड़ा रिस्पेक्ट रख के किया जा रहा है। सो कंटिन्यू करते हैं आगे में इंशाल्लाह। हमारे कल्लू उस्ताद वो अभी बीमार है, उनके लड़का, इसलिए वो भी दे दो, वो उसके हिसाब से मामा के और भी से मैं आगे बढ़े। जी आगे अल्लाह कामयाब। शुक्रिया बहुत आ जाओ तो आपका पूरा कॉन्सेप्ट बता दो, क्या कॉन्सेप्ट है? एक
नहीं नहीं एक ही बात हाँ, बहुत अच्छे हैं। मेरी एक बात। हाँ, ठीक है ठीक है ठीक है आ जाओ, आ जाओ। फोटो फोटो